जिन लोगों को कफ, कोल्ड है, खांसी है, गले में खराश हो गई है क्योंकि मौसम भी चेंज हो रहा है, तो आप होम्योपैथिक की कौन सी मेडिसिन ले सकते हैं, बताएंगे डॉक्टर कुमार संभव जी। डॉक्टर साहब बताइए। इसमें बैक्सन कंपनी की एलर एड नाम की ड्रॉप्स आती हैं, वो 10-10 बूंदें दिन में 3 बार 1 चम्मच पानी में मिला के पीजिए। और अगर आपको कफ के साथ और अगर आपको बलगम भी आ रहा है खांसी के साथ, तो उसमें बैक्सन कंपनी की ही कॉफेड नाम की सिरप आती है, उसको 1 चम्मच गुनगुने पानी में आधा चम्मच कफ सिरप मिला के दिन में 3 बार पीजिए, आपको बहुत आराम मिलेगा। नेक्स्ट।